ये आज की मुंबई की बारिश है। हवा इतनी तेज़ है, कोई मुकाबला नहीं। इतने गट्सी हवा के साथ बारिश आ रही है कि हमारे वर्क प्लेस ऑफिस में पूरा पानी भर चुका है। अदरवाइज़ यहाँ पानी नहीं आता, पर हवा इतनी तिरछी है कि पानी पूरे ऑफिस में भर चुका है। सामने समुद्र है, चौपाटी और सी। This is what we are going to do to clean our office, to keep it dry. ये देखो, वो आवाज़ से ही पता चल जाएगा कि बारिश कितनी तेज़ है। और लगभग 1.5-2 घंटे से बारिश ऐसे ही हो रही है। लोकल ट्रेन जो एसेंशियल सर्विस के लिए भी चल रहा है, वो चल ही रही है। ऐसी डरावनी और ऐसी खतरनाक बारिश देखी नहीं। प्रॉब्लम पे प्रॉब्लम। आपको समुद्र तो सामने दिख ही नहीं रहा होगा। ये अथाह समुद्र है जो कि सामने है, वो दिख ही नहीं रहा। रास्ते में सब जगह पानी भर चुका होगा। यहाँ पर थोड़ा पानी नहीं भरता है, पर आगे आप देखोगे मरीन लाइंस, पूरा दादर, हिंद माता जितने होते हैं न्यूज़ आने लग गए होंगे कि क्या हालत है। जल्द ही धीरे हो बारिश तो नॉर्मल लाइफ में वापस से ज़िंदगी लौटे, लोग अपने घरों पर रिटर्न पहुँच सके सही सलामत। क्योंकि इस कोविड-19 की स्थिति में तो कहीं कोई आसरा भी नहीं देगा किसी को रहने के लिए, और कोई होटल भी इतना आपको फंसाएंगे नहीं, पता नहीं। थोड़ी आवाज़ धीरे हुई है, पर बहुत ज़्यादा नहीं।